हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। और अब आ गए हो तो वीडियो पूरी देख कर ही जाना और कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये रंग कैसी लगी। और आज की रंग बनाने में मैं यूज करूँगी नटराज पेंसिल, वाइट जेल पेन और ब्लैक स्केच। अगर आपको ये रंग थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं वीडियो के लास्ट में।
आपकी रंग कैसी लगी। आई होप कि आपको ये रंग पसंद आई होगी और आप इस वीडियो को लाइक करेंगे। तो चलिए मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।